मैं कोशिश तो करता हूं वक्त के बादशाहों का भी मुकाबला कर लूंगा मैं कुफर का भी मुकाबला कर लूंगा लेकिन वो ताकतवर है मेरी जिंदगी महफूज नहीं है और जब इंसान को अपनी जान का खतरा दरपेश हो जाए तो फिर वो जिम्मेदारी निभाने में रुकावट बनता है कि मैं मेहनत तो करूंगा लेकिन मेरी जिंदगी महफूज नहीं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसकी भी जिम्मेदारी ले ली कि वह यासिम का मिनिना इसकी फिक्र मत करें हिफाजत करने वाला तेरा अल्लाह है और जिम्मेदारी भी आपने ले ली मेहनत भी मैं करता हूं लेकिन उसके बावजूद मुझे कबूल नहीं किया जा रहा जब कबूलियत नहीं होती तो भी इंसान के अंदर एक मायूसी आती है और यह भी अल्लाह के दीन को इंसानियत तक पहुंचाना इसमें रुकावट बन सकता है तो इस पर भी अल्लाह ताला ने ताज तौर तो पर फरमा दिया कि इन अल्लाह दिल कौमल काफी अल्लाह ताला के हाथ में है न ही तो। वो अगर किसी को हिदायत नहीं देना चाहता और काफिर को हिदायत आप क्या कर सकते हैं ना जिम्मेदारी भी हमें दे दी और वो भी इस्तात के अंदर अंदर और उसके लिए भी फरमाया कि नतयज आपके हाथ में नहीं है नतज मेरे हाथ में है हमारे अकाबर हमारे मदारस हमारी जमीयत उसने इन्ही तालीमत की बुनियाद पर अल्लाह के दीन की सरबुलंदी ए करमतल्ला उसकी तलीमीज और उसकी तनफीज़ के लिए जो जद्दोजहद शुरू की है हम इसलिए मायूस नहीं होंगे कि हमारा ईमान है कि नतज अल्लाह के हाथ में है हमारे जिम्मे से जद्दजहद और मेहनत लिहाजा मेहनत और जद्दोजहद का यह सिलसिला आपका और हमारा कायम और जारी रहेगा न मदारस बंद किए जा सकते हैं न जमीयतलमा ख़त्म की जा सकती है ये दोनों एक ही हमारे अकाबर के दो मजबूत सिलसिले हैं और इन शाह ये आज भी कायम हैं और कायम रहेंगे अल्लाह की तरफ हमारी नजर रहनी चाहिए और इस अजीम शान इज्तम पर मैं आपको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और जाम का शुक्रगुजार भी हूँ कि हम सबको आपको और हमें ये शहादत बख्शी कि इस मुबारक की मजलिस में हमें शरीक होने की शहादत बख्शी